सब्र का फल मीठा होता है, लेकिन हमारी यूथ कहती है सब्र करो तो फल किसी और का हो जाता है। देखिए, अगर वो फल किसी और का हो भी जाता है तो वो आपका कभी था ही नहीं, बल्कि आपका फल तो उससे लाखों गुना बेहतरीन होगा। आप अपना हर फैसला अल्लाह पे छोड़ के तो देखिए। हो सकता है कि आप सिर्फ एक फूल के तालिब हों, लेकिन अल्लाह ने आपके नसीब में पूरा बाग ही लिख दिया। आप सब्र तो कीजिए, सही वक्त आने पे आपको वो भी मिल जाएगा।